हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद है सब लोग फ्री से होंगे। मैं भी फ्री से और इससे यूनाइटेड ऑटोस आया हूँ और आज एक सिंगल बाइक का रिव्यू करेंगे, उमर बाइक। और आज की जो बाइक है करता हूँ, इस बाइक का उमर भाई आज रिव्यू देंगे, तो चलें उमर भाई की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं। आज हम आप लोगों के लिए जो रिव्यू लेके आए हैं वो सुजुकी हायाबुसा 2010 मॉडल है और वन ऑफ द नीटेस्ट बाइक इन रावलपिंडी इस्लामाबाद है। तो वक्त ज़ाया किए बगैर चलते हैं बाइक की जानिब। 2010 मॉडल है जी, इस्लामाबाद का रजिस्टर्ड है, सिंगल डिजिट नंबर है, 12,000 किलोमीटर इसकी माइलेज है। तो बाइक दिखाते हैं, वन ऑफ द नीटेस्ट बाइक है, किसी किस्म का कोई स्क्रैच बाइक के ऊपर नहीं है। आप देख सकते हैं पर्ल वाइट इसका कलर है। टायर्स की कंडीशन बिल्कुल फ्रेश है। प्रोजेक्टर हेडलैम्प दिया गया है इसके अंदर। योशीमुरा का 4x1 हेडर के साथ एग्जॉस्ट सिस्टम लगा हुआ है। उसके अलावा इसके ऊपर बैक टायर एक्सटेंडेड लगा हुआ है, एक्सटेंशन है ये, लॉन्ग चेसिस भी बोला जाता है इसको। लॉन्ग चेसिस है, फैट टायर लगा हुआ है। टायर की विड्थ इसकी 200 है, जिसकी वजह से इसकी बैक की लुक्स बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हैं। सिंगल डिजिट इस्लामाबाद का नंबर है, ACL1 इसकी रजिस्ट्रेशन नंबर है। और ये इसका इस साइड से चेक करें, लॉन्ग चेसेस, चेन स्प्रॉकेट्स भी उसके मुताबिक चेंज हुई हुई है, चेन चेंज हुई है। और बाइक की अगर आप कंडीशन देखें तो किसी किस्म का कोई स्क्रैच नहीं है। थोड़ी सी टेक्निकल डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बता दूं कि इसमें ब्रांड न्यू डिस्क पैड सारे इसके डले हुए हैं। टोटल ये मोबाइल 1 के ऊपर है बाइक, मोबाइल 1 ऑयल इसके ऊपर यूज़ किया गया है। टेक्निकल डिटेल्स इस बाइक के बारे में अगर आपको बताऊं तो 2010 का मॉडल है, 4 स्ट्रोक लिक्विड कूल्ड डॉक इंजन है, 6 स्पीड इसकी ट्रांसमिशन होती है, 1 फॉरवर्ड एंड 5 रिवर्स होती है। और ये 197 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करता है 9,800 RPM के ऊपर। यानी कि इसका जब RPM 9,800 होता है तो इसकी हॉर्स पावर जो ये प्रोड्यूस करता है दैट इज़ 197। और टॉप स्पीड जो है इसकी 300 किलोमीटर है ऑन मीटर, जो कि अराउंड 190 माइल्स बनती है। इस बाइक को जो मैंने चलाया है वो 260 तक चलाया है। इससे ऊपर मुझे डर लगता है इसको चलाते हुए, बिकॉज इसकी बॉडी बहुत ह्यूज है। और इंजन की डिस्प्लेसमेंट इसकी जो है वो 1340 होती है। बाकी वन ऑफ द बेस्ट बाइक है टोटली। ये जैसा मैंने आपको बताया मोबाइल 1 के ऊपर है। K&N का इसके अंदर एयर फिल्टर्स और ऑयल फिल्टर्स लगे हुए हैं, लाइफ टाइम एयर फिल्टर है। और अगर बोला जाए वन ऑफ द बेस्ट बूसा इन रावलपिंडी इस्लामाबाद तो गलत नहीं होगा। और इसकी जो डिमांड हम लोग कर रहे हैं दैट इज़ 14 लाख, विच इज़ 1.4 मिलियन, यानी कि 14 लाख रुपए है। और इस बाइक को देखने के लिए आप यूनाइटेड ऑटोज़ को विज़िट कर सकते हैं। यूनाइटेड ऑटोज़ सर्कुलर रोड रावलपिंडी, ऑपोजिट थाना वारिस खान, ये हमारा एड्रेस है। इसके अलावा हमारा फेसबुक पेज है यूनाइटेड ऑटोज़ एंड ऑफ रोडर्स के नाम से, वहाँ पर भी आप हमारे बाइक्स देख सकते हैं। और इस बाइक के लिए अगर आप आएंगे और DJ चैनल का अगर रेफरेंस देंगे तो उसके लिए हम आपको एक स्पेशल गिफ्ट भी साथ देंगे, गिफ्ट हैम्पर है जी। तो व्यूअर्स, ये था आज का रिव्यू सुजुकी हायाबुसा 2010 मॉडल का। इंशाल्लाह आने वाले वक्त में नेक्स्ट वीडियोज़ के अंदर नए बाइक्स के साथ, नए रिव्यूज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। ये थी जी सुजुकी हायाबुसा। और यूनाइटेड ऑटोज़ की कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ये बाइक आपको अच्छी लगी है या नहीं लगी, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।